उससे पहले मैं एक सिंपल सा कहता हूँ। ये अमृत रस 365 एक अर्क ड्रॉप बनाती है हमारी कंपनी, जो भी इंडिया में पहली कंपनी है जो अर्क ड्रॉप बनाती है। इसमें तुलसी, अश्वगंधा और गिलोय का तीनों का अर्क ड्रॉप एक ही में बनाती है ना। ये कफ और पित्त वात तीनों को मैनेज करके शरीर को संतुलित बनाती है। ये नेचुरल एंटीबायोटिक भी है और इम्यूनिटी बूस्टर भी कहलाते हैं, है ना। ये कोरोना में बहुत काम करता है, जिसमें तुलसी, अश्वगंधा, गिलोय तीनों का अर्क और अर्क आयुर्वेद में अर्क बेस की सबसे उच्च क्वालिटी की दवा होती है। इसमें गले की सूजन और खांसी, जुकाम में बहुत ही कामगार होते हैं, मधुमेह रोग में भी कामगार होते हैं, सामान्यतः दुर्बलता में भी कामगार होते हैं, सर्दी, खराश, लगातार लोगों को छींक आना, इस किसी तरह का एंटी फंक्शन अगर बॉडी में है उसके लिए एंटीबायोटिक बहुत ही कारगर होते हैं। इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, 100% नेचुरल प्रोडक्ट है ये।